तो वहाँ पर फूड पहुँचाना, मेडिसिन पहुँचानी, ठीक है, खुश्क राशन पहुँचाना। फिर हमने मूव किया, मतलब कि जो रिमोट एरियाज़ हैं ना, हम वहाँ जाए। ठीक है। तो वहाँ पर हम देखते थे बड़े खौफनाक ऐसे चीज़ें होती थी। मेरे इसमें वीडियोस में भी आपने शायद देखा हो कि भी वहाँ पर ऐसे ऐसे घर मसमार हो चुके हैं बिल्कुल, बहुत ज़्यादा। कोई कहीं लाशें तैर रही हैं, कोई पूरे के पूरा कब्रिस्तान ऐसे ना मलियामेट हो गया। हम जब उसके किनारे पर जाते थे ना, वहाँ पर जो हड्डी होती ना, अल्लाह माफ़ करे, जो उनकी मुर्दों की, तो वो खोपड़ी नज़र आ रही होती थी। वो चीज़, ऐसी चीज़ें होती थी, बहुत दर्दनाक होता था।